दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिले। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लॉजिकल टॉक। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने जगत फार्मा का एक प्रोडक्ट लेकर आई हूँ जिसका नाम है पैंथर DX सिरप। जी हाँ दोस्तों, ये सिरप कफ सिरप है जो कि ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के लिए यूज़ होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं इसका यूज़, साइड इफ़ेक्ट, इसको कब और कैसे लेना है, साथ ही साथ इसको कब कब नहीं पीना है, या किन किन लोगों के लिए ये सिरप नहीं है या किन लोगों को इसको अवॉइड करना चाहिए, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगी। दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए हमारी वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी बताया कि जगत फार्मास्यूटिकल का प्रोडक्ट है जिसका नाम है पैंथर DX सिरप। अब दोस्तों बात करेंगे इसकी कंपोजिशन की, सॉल्ट कंपोजिशन की, कि इसमें क्या क्या मौजूद है। तो दोस्तों देखिए, बॉटल पे मेंशन है, मैं आपको बता भी देती हूँ कि इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड है, गुइफेनेसिन है, फिनाइल एफ्रेनिन है और क्लोरफेनाइल एफ्रेनिन मैलेट मिला हुआ है। दोस्तों, इसका यूज़ कब होता है? तो इसका यूज़ ड्राई कफ यानी कि जब सूखी खांसी आती है तब होता है। चाहे वो खांसी कितनी भी पुरानी हो या किसी भी वजह से हो, अगर आपको सूखी खांसी आ रही है, मतलब खांसी में कफ या बलगम नहीं आ रहा है, तो उसको सूखी खांसी बोलते हैं। जब इस तरह की खांसी आपको आती है तो आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों, इसको पीने के बाद जैसे कि सब दवाइयों में होता है वैसे इसमें भी होता है, कुछ साइड इफ़ेक्ट फील होगा। वो साइड इफ़ेक्ट क्या क्या है मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि नोज़िया यानी कि मतली लगना, स्टमक पेन पेट में दर्द होना, डायरिया या स्टमक अपसेट यानी पेट में खराबी आना, वोमिटिंग यानी उल्टी होना, लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब कि भूख थोड़ी कम होना, डिजीनेस, हेडेक यानी चक्कर आना या सर घूमना, रैशेज़ या अर्टिकेरिया यानी हाथों में खुजली या दाने या इचिंग होना, ये सारे इसके साइड इफ़ेक्ट है। दोस्तों, जनरली अगर ये हल्के फुल्के साइड इफ़ेक्ट हो तो आप उसको अवॉइड कर सकते हैं, वो दवा की वजह से। ये साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा सीवियर यानी ज़्यादा सीरियस हो या इससे भी ज़्यादा कुछ अलग साइड इफ़ेक्ट हो तो तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें। अब बात करेंगे इसकी डोजेज की। तो दोस्तों, एडल्ट और चिल्ड्रेन जो कि 12 साल के ऊपर हैं उनको 1 टेबल स्पून लेना है, यानी कि 5 ml एक बार में लेना है। जो बच्चे 6 से 12 साल के बीच के हैं उनको हाफ़ टी स्पून यानी कि 2.5 ml लेना है, और जो बच्चे 1 से 6 साल के बीच के हैं उनको हाफ़ का हाफ़ यानी कि 1/4 1/4 टेबल स्पून लेना है, टी स्पून लेना है। दोस्तों, ये जितने भी टीस्पून हैं ये आपको एक दिन में 2 से 3 बार लेना है, या अपनी डॉक्टर की सलाह से लें, जैसा वो कहें। बेहतर होगा कि कोई भी मेडिकेशन आप अपने फिजिशियन और डॉक्टर की सलाह से लें। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें कि जब भी कोई मेडिकेशन लें उसका एक ख़ास ध्यान रखें कि एक फ़िक्स टाइम पे लें जिससे कि दवा और अच्छे से असर कर सके। अब बात करेंगे ये सिरप काम कैसे करता है। तो इसमें जितने भी अभी मैंने चारों कॉम्बिनेशन बताया है, जो मेन ड्रग इसमें मिली हुई है, वो जो है जो ड्राई कफ होता है उसको जाके रिलीव करता है। जो भी कफ को या जो भी खांसी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं अंदर के एजेंट, उनको जाके रिड्यूस करता है, उनकी एक्टिविटी को कम करता है, जो ब्रेन तक सिग्नल पहुंचाता है कि हाँ अब सब कुछ नॉर्मल है और आपकी खांसी धीरे धीरे कम होने लगती है। अब बात करेंगे दोस्तों कि किन लोगों को ये सिरप बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए या लेने के बाद क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो सब में पहले दोस्तों, जो भी अल्कोहल का ज़्यादा यूज़ करते हैं उनको ये सिरप अवॉइड करना चाहिए। प्रेग्नेंट लेडीज़ को ये सिरप बिल्कुल नहीं लेना चाहिए क्योंकि कई उसमें पाया गया है कि ये प्रेगनेंसी में अनसेफ है। जो लोग ड्राइविंग करते हैं या मशीन पे काम करते हैं उनको अपनी ड्राइविंग के दौरान या वर्क करते टाइम या काम करते टाइम ये सिरप बिल्कुल भी नहीं लेना है, अवॉइड करना है। अपने काम का जब आपका टाइम हो जाए या वो काम आप ना करें तब ये सिरप लें, क्योंकि ये ड्राउजीनेस यानी कि हल्की नींद या चक्कर इसको पीने से आता है, जिससे कि आपको कुछ अनसेफ हो सकता है, इसीलिए उस टाइम आप इसको अवॉइड करें। दोस्तों, ये आपके सामने जो ये पैक रखा है ये 100 ml का पैक है जिसकी MRP मैं आपको शो कर रही हूँ। इसकी MRP 78 रुपये है। दोस्तों, अब ये सिरप जितनी भी मेडिकेशन है इसको कूल और ड्राई प्रेस पे रखें, सनलाइट से बचा के रखें और बच्चों की पहुँच से दूर रखें।
दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। वहाँ जाके हमारे पेज को लाइक करें और वहाँ पे भी आप हमसे अपनी बातें शेयर कर सकते हैं। मैं जल्दी ही मिलूँगी फिर एक नई वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।